हाय फ्रेंड्स, तो आज हम बना रहे हैं टोफू मटर की सब्ज़ी, जैसा कि मैंने कल आपको शॉर्ट्स में बताया था। तो चलिए हम बनाते हैं टोफू मटर की सब्ज़ी। उसके लिए हमें चाहिए होगा 2 टमाटर, 1 लहसुन, 2 प्याज और 2 हरी मिर्च। प्याज आप कम ज़्यादा कर सकते हो, हरी मिर्च भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। प्याज थोड़ी एक आध ज़्यादा लेना है तो ले सकते हो, वरना मुझे इतने में अच्छे मसाला बन गया था। और ये एक मैंने पैन रखा, पैन में मैंने टोफू उठाया। भाई जो मैंने आपको टोफू बनाना बता चुकी हूँ, उसी तरह से हमको ये टोफू बनाना है। और ये टोफू बनाकर हमने इसमें रखा, और ये देखिए मैं किस तरह से उसको ऑयल में सेक रही हूँ। तो इसी तरह से आपको चारों तरफ से इसको सेकना होगा। और टोफू बनाने की मैं पूरी प्रोसेस आपको लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, आप जाकर देख सकते हैं उसमें भी। और ये हाई प्रोटीन होता है और एक बहुत अच्छा सोर्स होता है बच्चों के लिए, प्रोटीन के लिए और घर में सभी के लिए। तो आप ज़रूर बनाइएगा। और ये लीजिए, इसमें बचा हुआ जो ऑयल था उसमें मैंने जीरा डाला, लहसुन डाला, प्याज, हरी मिर्च और टमाटर, जो मैंने आपको कहा था कि उनको हम काटना है, हमको रफली चॉप करना है, तो हमने वो कर लिया है और उसको ढककर रख दिया है। यहाँ हमारा टोफू जो हमने अच्छे से चारों तरफ से सेक लिया है, मतलब कि फ्राई कर लिया है हल्का सा, उसको हम काट लेंगे पीसेस में। ये देखिए मैंने साइड से ये सारे पीसेस में इसको काट लिया है और काट कर हम इसको साइड में रख लेंगे। और यहाँ देखते हैं कि ये देखो, ये हमारी प्याज टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इनको एक जार में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे थोड़ी देर के लिए। जार में या बड़े बर्तन में निकाल लीजिएगा, ताकि जल्दी ठंडा हो जाए, फिर जार में डालकर उसको पीस लीजिएगा। हम उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल और डालकर उस जो प्याज टमाटर हमारा था, लहसुन था, मिर्ची थी, उन सबको हमने अच्छे से पीस लिया है। पीस कर उसका पेस्ट बनाकर हमने इसी में ये पैन में डाल दिया है। और इस तरह से ये मसाला इसमें डालकर सेकने लगेंगे हम। ये देखिए मैंने सारा अच्छे से जार में से निकाल कर इसमें डाल दिया है और इसको हम अच्छे से सेक लेंगे। ये सेक लेंगे यहाँ पर। और इसमें सेकने के लिए हम इसके जो बेसिक मसाले हैं, अब हम इसमें बेसिक मसाले डालेंगे इसमें। जैसे कि हमें इसमें डालना होगा धनिया, मिर्ची, गरम मसाला। ये देख रहे हैं आप, पहले इसको अच्छे से सिक जाने दीजिएगा। और वो मसाले भी आप तैयार रखिएगा, पहले ये मसाला अच्छे से सिक जाए, क्योंकि ऑलरेडी हमारा सिका हुआ था। और थोड़ा और सिक जाए, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है इसमें। तो अब इसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सा गरम मसाला। ये मेरी हल्दी गई इसमें, ये थोड़ी मिर्ची गई, मिर्ची तीखी और कश्मीरी मिर्च मैंने मिलाकर डाली हुई है। ये नमक है इसमें डालने के लिए। और हम लास्ट में डाल देंगे अब धनिया। और अब इस सबको मिलाकर अच्छे से हम इनको चला देंगे। और ये चलने के बाद ये जब तक अपना ऑयल रिलीज ना कर दे, तब तक इनको अच्छे से सेकना है। और ये मेरे पास थोड़ी सी मटर रखी हुई थी, तो ये मैंने मटर भी इसमें डाल दिए। मटर को थोड़े से गर्म पानी में से निकाल कर थोड़े से किसी भी एक पैन में हल्की सी शक्कर डालकर और थोड़ा पानी डालकर उसे उबाल लें और इसके बाद इसमें डालें। और इसमें डालने के बाद देखिए, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से उबालें, ताकि मटर भी उसमें और अच्छे से बन जाए। इसके बाद इसमें टोफू डालें और बस थोड़ा सा इसको अच्छे से चलाकर और ढक कर रख दें, तब तक ये अच्छे से उबल जाए और टोफू में इस मसाले का पूरा स्वाद, पूरा टेस्ट एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये इस तरह से हमने इसको रख दिया है, ये ढक दिया है। और ये देखिए ये अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। अब बस इसमें हम कस्तूरी मेथी डालेंगे। ये मैंने कस्तूरी मेथी डाल दी है। मुझे आज धनिया मिला नहीं, मैं मार्केट गई नहीं, तो मुझे हरा धनिया मिला नहीं और घर के बाहर आया नहीं लेने के लिए, तो मैं ले लेती। तो बस मेरी इसमें हरे धनिया की कमी रह गई है, मैंने कस्तूरी मेथी डाल दी है। आप हरा धनिया और डाल के इसको सर्व कर सकते हैं। तो बस ये लीजिए, हमारी टोफू और मटर की सब्ज़ी तैयार है। हाई प्रोटीन सब्ज़ी है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।